गुड मॉर्निंग माय डियर फ्रेंड। हाउ आर यू? डियर फ्रेंड, वैसे तो बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की वीडियोस बनाते हैं, शेयर करते हैं, मगर कभी कभी हम उन चीज़ों के बारे में अगर लाएं जिनकी ख़वातीन को ख़ास तौर पर किचन में ज़रूरत होती है, क्योंकि कहीं और हम जाएं ना जाएं, किचन में हमारा जो है आना जाना ज़रूर होता है। और अगर हम किसी ऐसे प्रोडक्ट को जो है यहाँ पर उसके बारे में बात करेंगे तो उसका फैमिली को बहुत फ़ायदा होगा, ख़वातीन को बहुत फ़ायदा होगा, और जो मर्द हज़रात भी किचन में जाते हैं, रहते हैं, या उन्हें किचन में काम करना पसंद है, वो भी इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। जी हाँ, तो मैं बात कर रहा हूँ, इस वक्त आप ये स्क्रीन पर देख भी सकते हैं। मैंने यहाँ ज़ूम करके आपको दिखा दिया कि कितना खूबसूरत और कितना जो है अच्छा लग रहा है। और वो है 2 in 1 सिलिकॉन किचन शावर स्प्लैश faucet water saving filter shower water rotating spray regular tap water filter valve for kitchen bathroom accessories। इसकी डियर फ्रेंड जो आपको मैंने ये दिखाया है यहाँ पर, ये एक दूसरी पिक्चर भी मैं आपको ये दिखा दूँ कि आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पर सब्ज़ी को जो है किस खूबसूरती के साथ जो है वो धोया जा रहा है और किस आसानी के साथ धोया जा रहा है, क्योंकि यहाँ ऊपर से पानी जो है बहुत ऊपर है, ज़्यादा ठीक नहीं आता। तो आप इसको उतार सकते हैं, लगा सकते हैं, इसको यूज़ कर सकते हैं, और फिर इसको आप वापस जो है उतार कर रख सकते हैं। एक चीज़ जो है खूबसूरती के लिए होती है, आसानी के लिए होती है। कीमत क्या है? प्राइस सिर्फ और सिर्फ 139 यानी कि 139 रुपये। और अगर आप को ये कीमत जो है मुनासिब लगती है, ठीक लगती है, तो डियर फ्रेंड आप जो है घर बैठे भी इसको ऑर्डर कर सकते हैं, मंगवा सकते हैं, जिसके चार्ज सिर्फ और सिर्फ 99 रुपीज़ होंगे। और अगर आपका चेंज ऑफ माइंड होता है तो फिर 7 दिन के अंदर अंदर आप इसको जो है वो रिटर्न भी कर सकते हैं। प्रोडक्ट की डिटेल जो है वो थोड़ी बहुत मैं आप लोगों के साथ यहाँ शेयर करूँगा। और ये देखिए, पहली जो डिटेल मैं आपके साथ शेयर करूँगा वो है, इट इज़ ओनली फॉर अराउंड a long spots and faucet 15 mm diameter it have switch can ट्रांसफ़र वाटरवे। और डियर फ्रेंड, ये दूसरा जो है मैं आपके साथ यहाँ पर इसकी डिटेल शेयर ये करूँगा कि सिलिकॉन किचन faucet एसेसोरीज faucet नोजल टैप फिल्टर वाटर सेविंग शोर वाटर रोटेटिंग स्प्रे टैप वाटर फिल्टर वैल्यू। ये देखिए, और यहाँ पर मैं थोड़ा सा नीचे जाकर यहाँ आपको जो है वो रिव्यू की तरफ भी लेकर जाता हूँ। यहाँ पर वैसे आप 5 में से स्टार भी देख सकते हैं कि हमें 4.5 स्टार ऑलरेडी जो है वो मिल चुके हैं। और ये जो है मैं आपको यहाँ बता देता हूँ कि ये हमारा पहला रिव्यू जो है ये भाई बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का दिया है, और ये बहुत ही लंबा दिया है। इसीलिए समझ नहीं आ रही कि क्या करें। चलिए फिर इस शाह का पढ़ते हैं। शाह कहते हैं, सच आ नाइस एंड स्मार्ट किचन टूल दिस इज no more fear of moving the fish right or left while washing the dishes. Such a simple and elegant way of washing dish and cleaning the sink a must-have kitchen item. Salad River 2 is promised as the product came in very good and secure packing and deliver in timely manner. Thanks Daraz। वेलकम शाह। एंड आपने बहुत खूबसूरत यहाँ पर जो है रिव्यू दिया है, और बहुत ही मज़ा आया आपके रिव्यू को पढ़कर, और बहुत अच्छा भी लगा। और यहाँ पर हम, ये थोड़ा बड़ा है, इसको रहने देते हैं, एक और रिव्यू की तरफ जाते हैं। मोहम्मद एफ कहते हैं, ओ एम जी, दिस इज़ अ वेरी यूजफुल प्रोडक्ट मेड ऑफ सिलिकॉन। इट हैज़ two function in it. First is we can simply use it like a simple tap, and second one is we can
use it as a shower because it has a shower head that can help to wash dishes quickly in short time. Thanks दराज। वेलकम मोहम्मद एफ, आपका रिव्यू मैंने पढ़ा, बहुत अच्छा लगा, बहुत खुशी हुई। और भी बहुत सारे रिव्यू हैं मगर जैसे अब ये है, मोहम्मद अब्दुल्ला ने कहा कि जो ऑर्डर किया था वही मिला है और पर्पल कलर में ही मिला है। थैंक यू सेलर, वेलकम। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने दराज से जो है शॉपिंग की, ऑर्डर किया और आप उससे सेटिस्फाई भी हुए। यकीन दिलाता हूँ कि आप दराज से जो चीज़ भी मंगवाएंगे उससे इंशाअल्लाह ताला आप कभी डिसअपॉइंट नहीं होंगे। हाँ, कभी एक आधी अगर गलती हो जाए तो वो आप जो है उसको माफ़ कर दीजिएगा। ये थी मेरी आज की वीडियो जो बहुत मेहनत के साथ आप लोगों के लिए बनाई है। अगर आप चाहते हैं कि इस तरह मेरी अच्छी अच्छी वीडियो जो है वो आप तक पहुंचते रहें तो आपने मेरे चैनल को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।